তাদের জন্য আমরা হাততালি দিই।
আর কাগালগড়ি চা বাগান থেকে অসংখ্য মহিলারা এসেছেন, ওনাদের জন্য করতালি আমরা দিব। লক্ষ্মীপাড়ার মা বোনরা মহিলারা তারা সাত সকল এসে এই ধর্নাতে অবস্থানে বসেন, সেই মাদেরকেও আমরা হাততালি দিয়ে সবাই ধন্যবাদ জানাই। তারপর কারবালা চা বাগান থেকে প্রথম দিন থেকে এই কয়েকজন আমার বোনরা মেয়েরা দিদিরা তারা নিরন্তর আসছেন, আজকে ভারী সংখ্যায় এসেছেন, তাদের জন্য জোর করে একটা করতালি হোক। এই মন্ত্রী আমাদেরকে বলছেন চা শ্রমিকদেরকে কি এরা ভোটের রাজনীতি করছেন। ভোটের সময়তে এরাই বলছিলেন যে বন্ধ চা বাগান খুলে দেব, শ্রমিকদের পাট্টা দিয়ে দেব, আপনারা আমাদেরকে ভোট দেন, আপনাদের সোনার বাংলা বানিয়ে দেব বলছিলেন। বলেন এই বিজেপি নেতারা বাড়ি বাড়ি গ্রামে গিয়ে, কিন্তু আজকে দেখেন বাড়ি কার তৈরি হলো, সোনার বাংলা বা বড় বাড়ি কার তৈরি হলো, এই সামনে দেখা যাচ্ছে বাড়িটা। আর শ্রমিকদের বাড়ির অবস্থান দেখলে বুঝতে পারবেন কি অবস্থা রয়েছে। আমরা চা শ্রমিকরা অনন্ত চা শ্রমিকের ভোটে লড়ার কোনদিন লোগো হয় না, কোন চা ফুলে চা পাতার ছাপে কি আমরা ভোট দিই কোনদিন? আমরা চা গাছ ছাপে কোনদিন ভোট দিই না। ভোট দিয়েছে মানুষরা ওই কমল ফুল ছাপে, ওই জোড়া ফুল ছাপে, তাই তো কমল ফুল ছাপে চা শ্রমিকের ভোটটা নিয়ে উনি এত বড় বাড়ি বানিয়েছেন, চামরচি মোড়ে বিশাল শপিং মল বানিয়েছেন, আবার শুনতেছি চা বাগানও মালিক হচ্ছেন। আপনারা জানতেছেন চা বাগানও উনি করে ফেলেছেন 150 বিঘা জমিতে। আর এই চা শ্রমিকদের কেন্দ্রীয় বাজেটে 2022 সালে 1000 কোটি পাস হয়েছিল, তার জবাব দিচ্ছে না। আপনারা আমরা ধর্নাতে বসে সেই জবাবের অপেক্ষায় আছি, কিন্তু ওনারা বলছেন আমরা শ্রমিকদেরকে জবাব দিব না। আমাদেরকে কি বলছেন জানেন? ওনারা চা শ্রমিকদের অপমানের শব্দ ব্যবহার করেছেন, কি বলছেন? এই 1000 কোটি টাকা দিলে চা শ্রমিকরা দুর্নীতি করে খেয়ে নেবে, কি করবে দুর্নীতি করে খেয়ে নেবে বলে বলছেন। তো তোমাদের সিবিআই ইডি ওরা কি এমনি পুষে রেখেছেন আপনারা? আর আর দ্বিতীয় আমাদের দাবি হচ্ছে টিএফ এর টাকা, সারা বছর আমরা কাজ করার পর সে টিএফ এর টাকা আমরা পাই না। আজকে কেউ এরকম আছে চা বাগান থেকে? আজকে তিনটা বাগান থেকে লোক এসেছে শ্রমিকরা, আপনারা সবসময় শুনেন এই দালালকে ধরা হচ্ছে ঠিক নিকেল দিন, বলেন কি বলেন না? কেউ দালালে সমাপ্ত করছে পিএফ পয়সা নিগৃহীত, আপনারা কেউ জানেন না ওই পিএফ দপ্তরের এই কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী জোন বার্লা সেই বোর্ডের সদস্য, ওর সই না হলে টাকা মিলে না লোককে। তাহলে কেন ওখানে 50-50 করা হচ্ছে? পিএফ দপ্তরের অফিসাররা কেন টাকা চাচ্ছে চা শ্রমিকদের? তার জবাব চাইতে এখানে বসেছি আমরা, কিন্তু ওনারা জবাব দিচ্ছে না। আর একটা মুদ্রা রয়েছে 3 নম্বর, সেটা হচ্ছে আপনারা তো হাড় হিম পরিশ্রম করেন, আর আপনাদের পরিশ্রম করার কারণ আপনারা ছেলে মেয়েকে বড় অফিসার ডাক্তার উকিল না হলে বাগানের বাবু তো বানাতে পারবেন, সেই বাবুটাকে পাড়ানোর জন্য টি বোর্ড থেকে টাকা পেত, সেই টাকা আজকাল বন্ধ করে দিয়েছে স্টাইপেন্ডের টাকা, তার বিরোধে আমাদের আন্দোলন। আরো একটা মুদ্রা 58 সাল মে 98 বছরে আপনাদের রিটায়ারমেন্ট করে দিচ্ছে কিনা বলুন, পেনশন চালু হচ্ছে 60 বছরে, কত পেনশন আপ লোক চালি হো রা 60 সাল মে, রিটায়ারমেন্ট আপকো দে রা হ্যায় 58 সাল মে। জব রিটায়ার হম 58 মে হো রা থা, হমকো 58 সাল মে হমকো কিউ নেই দেগা তুম পেনশন?
दो साल आपको আপনাদেরকে তারা ভাতে মারবে, দুই বছর আপনাদেরকে তারা বেরোজগার করে রাখবে। এই হচ্ছে বিজেপির নীতি, তাদের বঞ্চনার বিরুদ্ধে আজকে আমাদের সংগ্রাম। এখন আমার স্থানীয় নেতা সুধীর ছেত্রী ভাই বক্তব্য রাখবেন, আমি তাকে অনুরোধ করছি। का सभापति राजेश लकड़ा विस्तार रूप से आप लोगों को बताया कि हम लोग बीते 10 दिन व्यापी धरना प्रदर्शन क्यों किया था और इस बार 1 मार्च से हम लोग 6 तारीख तक क्यों धरना प्रदर्शन हम लोगों को करना है। ये मजदूर हम लोग जो है मजदूरी करके हम लोग खाते हैं। जैसे हमारा सभापति आईटीटीसी का सभापति राजेश लकड़ा जिस पॉइंट पर बात किया, ये हम लोगों को सोचने वाला बात है। आप बताइए, हम लोगों को 58 साल में रिटायर कर देता है और सरकारी दफ्तर में जो नौकरी करते हैं उन लोगों को 60 साल में रिटायर किया जाता है। जैसे ही उन लोग रिटायर होता है वैसे उन लोग पीएफ का हो या पेंशन का हो क्लेम शुरू हो जाता है। तो हम लोगों को ये बहुत चिंताजनक बात है, ये बहुत सोचने वाला बात है। हम लोगों को 58 साल में रिटायर करके उसके बाद में 60 साल में क्लेम करना पड़ता है। क्यों भैया? अरे मोदी जी तो बोला था अच्छा दिन आएगा, तो ये 2 साल का पैसा मोदी जी क्या बिल्डिंग के लिए खर्चा किया क्या? बिल्डिंग के लिए खर्चा किया क्या? 2 साल का मजदूर का मजदूरी का पैसा कहाँ गया? उसका हिसाब किताब इस बार बताना है। अरे हम लोगों को ये भी थोड़ा समझना होगा, हम लोगों ने ये भी सोचा कि हम लोग मजदूरी करके खाने वाला आदमी हम लोग लाते हैं और दिन में खाते हैं, सुबह जाते हैं। इस जमाने में एक सिटी लगा हुआ है फैक्ट्री के अंदर, जब 7 बजे सिटी लगता है तो हम लोग चाय बगान में चले जाते हैं। आप लोग ही बताइए, जब हम लोग ईमानदारी से 7 बजे काम जाते हैं और अपना काम हम लोग छुट्टी होकर 3 से 4 बजे आते हैं, खाना पीना ठीक नहीं होता है, तो ये मजदूर का सही ढंग से अगर रुपया मिला होता, पीएफ का पैसा मिला होता, अगर दलाल लोग आधा आधा पैसा नहीं खाया होता, तो बोलिए इतना धाम इतना रोग माने माथा दर्द हो रहा है। मगर हम लोगों ने क्या सोचा, नहीं शायद मंत्री जी से समय नहीं है और हमारा जो ब्लॉक ये जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट के सभापति राजेश लकड़ा ने आप लोगों को बता दिया कि हम लोग किस कारण से यहाँ धरना में बैठे हुए हैं। तो हम लोगों का कहना है अगर मंत्री साहब का घर दूर होता दूसरा बात था, अरे हम लोग अपना दावी अपना अधिकार के लिए उनको आने में थोड़ा दिक्कत होगा और मंत्री जी हमेशा हेलीकॉप्टर में चलते हैं तो कहीं ऐसा भी जगह नहीं है, हेलीपैड भी नहीं है जो मंत्री जी को हेलीपैड चाहिए और उतर के वो हम लोग से बात करे, इसीलिए तो उनका द्वार का आगे है। अरे 2 कदम अगर आ जाएंगे तो हम लोग का कम से कम दर्शन भी हो जाएगा। मगर हम लोग कैसा बदनसीब वाला हम लोग आदमी है कि हम लोगों को उनका दर्शन भी आज 1 तारीख से 3 तारीख हो गया, आज तक दर्शन ही नहीं हो रहा है। बड़ा सोचने वाला बात है। और मोदी जी तो बोले थे अरे हम भी तो चाय बगान में जो चाय पत्ती तोड़ते हैं और मैं चाय बनाने वाला हूँ, हम दोनों का मित्रता बहुत भयंकर है। सही बात बोला था, बहुत भयंकर है। वही भयंकर का दिन आज हम लोगों को भोगना पड़ रहा है। आज हम लोग जो यहाँ बैठे हैं ये दफ्तर का और बोर्ड का वो मेंबर है, मोदी जी का सरकार का जो प्रतिमंत्री है जोन बर्ला वो बोर्ड का मेंबर है। अरे वो बोले ना क्यों पीएफ का दफ्तर में, आज पीएफ का दफ्तर आप लोगों को मालूम
मालूम होना चाहिए, पीएफ का दफ्तर बीजेपी सरकार का, सेंट्रल गवर्नमेंट का और दिल्ली में जो सरकार है उसका अधीन में आता है। अगर पश्चिम बंगाल सरकार का अगर पीएफ का दफ्तर अधीन में आया हुआ होता तो आज तक पीएफ पे जो अधिकारी लोग बैठा है उनको तिहाड़ जेल में डाला होता। मगर बीजेपी का सरकार वहाँ ना ईडी लग रहा है, ना वहाँ सीडी लग रहा है, ना कोई कैसेट लग रहा है, ना कोई पेन ड्राइव लग रहा है, कुछ नहीं लग रहा है। क्योंकि उस धांधली में आधा आधा का जो सौदा चल रहा है उस धांधली में मंत्री जी का भी हाथ हो सकता है। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये मैं बोल रहा हूँ क्या मंत्री जी का हाथ हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अरे आप लोग बोलिए जरा, हो सकता है? ये मैं बोल रहा हूँ या आप लोग बोल रहे हैं? आप लोग बोल रहे हैं क्या? क्योंकि काली फिर बोलेगा सुशील छेत्री तो हम हमारा ऊपर में ब्लेम लगा रहा है, हम पैसा खा रहे हैं। अरे तो जनता बोल रहा है, ये जनता बोल रहा है, पैसा जनता का खा रहा है, मेरा नहीं। क्या मेरा खा रहा है? क्या जनता का खा रहा है? अगर मेरा खाया हुआ होता तो मैं उससे कैसे वसूल करता ये मैं ठीक कर दिया होता। मगर ये पैसा जनता का नौ छौ हो रहा है सारा जीवन। हम लोग आप लोग खुद ही बताइए, 58 साल पूरा जीवन चाय बगान में देने के बाद जब मरने का समय आता है या मेरा बेटा का शादी करना है या मेरा लड़की का शादी करना है या मुझे छोटा सा एक मकान बनाना है, उस समय हम लोगों को मार। बीते कल मैंने एक बार बोला था, 100 सोनार का एक लोहार का वही हथौड़ा इन लोग हम लोग जो मजदूर है उनके ऊपर में चला रहे हैं। कैसे 58 साल में रिटायर, 7 साल में पेंशन, 2 साल करके कहाँ गया भैया? 2 साल तक का पैसा कहाँ गया? आप बताइए, 300 से 350 से ऊपर चाय बगान है तो बताइए, अगर सबका क्लेम 7 साल में होता है तो इतना पैसा कहाँ गया? इसी कारण हम लोग सोचा मंत्री जी का खर्चा होगा, अगर हम लोग कहीं बैठेंगे उनको आना पड़ेगा, वहाँ उनका हेलीकॉप्टर नहीं उतरेगा। इसी कारण हम लोगों ने क्या देखा, उनका दरवाजा का सामने हम लोग बैठे। मगर मंत्री जी का नियत देखिए और नीति को भी फॉलो कीजिए, उनका नियत और नीति उनको भी फॉलो कीजिए। अरे चाय बगान से आए हैं, अपना अधिकार का बात कर ही सकता है, ये डेमोक्रेसी है, हम लोग अपना डिमांड को रख ही सकते हैं। एक लोकतंत्र देश है, जो मोदी जी कहते हैं मैं मन का बात बोलूंगा, ये लोकतंत्र है, अच्छा दिन आ जाएगा, हिंदू बड़ा संकट में है, सही बात है।